बसमानी एक बुजुर्ग थे वो कहीं जा रहे थे तो रास्ते में उन्होंने देखा कि तालाब है और तालाब में एक जानवर या कीड़ा मकोड़ा बु वो डूब रहा है और डूब बचने की कोशिश कर रहा है तालाब बड़ा था और इंसान से बड़ा नहीं मतलब पाँच फीट या दस फीट बड़ा था और उन्होंने सोचा कि इसको बचाया जा सकता है उन्होंने एक दफा उसको पकड़ के ना उठा के बाहर फेंकने की कोशिश की उसने वो दरअसल बिच्छू था बिच्छू ने डंग मारा तो वो पीछे हट गए और फिर दोबारा उन्होंने कोशिश की दोबारा कोशिश की फिर उसने डंग मारा वो करीब खड़ा एक बंदा देख रहा था अर गरज चौदह या पंद्रह दफा वो वो डंग मारा और वो फिर कोशिश करते बचाने की और वो डंग मारता और उसके बाद उनको एक तरकीब सूझी कि उन्होंने नीचे से ना पानी के सफिशेंट फासले से इस तरह से पकड़ के अचानक उसको बैल का मारा मतलब बिच्छू जो है वो डर के मारे वो डंग मार रहा था वो जब बाहर निकला उसकी पे आया तो वो दौड़ गया अब जो पास खड़ा बंदा था ना वो करीब आया और बुजुर्गों से कहा कि आप कहीं सठिया गए वो डंग पे डंग मार रहे है और आप उसको बचाने की कोशिश पे कोशिश किए जा रहे हैं और चौदह या पंद्रह दफा ये हुआ है तो आप क्यों नहीं उसको छोड़ के साइड भी हो जाते उन्होंने कहा कि मेरे भाई बिच्छू की फितरत में है डंग मारना उसने डंग मारा और एक दफा नहीं चौदह दफा मुझे, पंद्रह दफा मुझे मारा लेकिन मैं इंसान हूं मेरी फितरत में है लोगों की जान बचाना तो वो अगर फितरत से बाज नहीं आया डंग मारने से बाज नहीं आया चौदह पंद्रह दफा तो मैं अपनी फितरत से बाज क्यों मेरा काम है लोगों की जान बचाना अगर पिछली वीडियो और ये वीडियो दो वीडियो आप मिला के देख लेना तो आपको कहने का मकसद समझ आ जा जाएगा कि उनतीस नवंबर वाला मसला भी इसी तरह से हल हो जाएगा अगर दोनों वीडियो आप कंप्लीट देख भी लें और सारा कुछ हाल हो जाएगा अगर आप कंप्लीट देख देखें दोनों वीडियोस और एक और वाक्य वो भी बड़ा बामार कॉल है और ये जो है ना ये वर्ष वाली वास्फ की शान है वो बयान कर सकते हैं कोई और बयान नहीं कर सकता और इसको समझने के लिए भी मुझे यकीन माने पचपन साल बाद ये बात समझ में आई है जो करता है अल्लाह करता है और अल्लाह जो करता है ठीक करता है वापसी का कोई रास्ता नहीं हमारे पास मौजूद वापसी का हर रास्ता हर वक्त मौजूद होता है जिस तरह के आप सादा जबान में समझिए तो आपको समझ आ जाएगी कि तोबा का रास्ता तो आखिरी सांस तक मौजूद है तो हम क्यों नहीं अभी से भले चंगे मतलब आप मेरे या तो बेटों जैसे हो, हो आप अगर तोबा का रास्ता अख्तियार करके वो बादशाह और उसका जूस और वो किस्सा आप पूरा सुन लेते हैं और समझ लेते हैं तो कौन सी मुश्किल है जो पाकिस्तान में